हेलो गाइस, आप सभी को खम्मा घनी यूट्यूब चैनल सुखदेव ब्लॉग में स्वागत है। सलाम नमस्ते सत श्री अकाल। के मज़ा में आज बाज हो रही है बारिश जो मैं और तो सब घोड़े देखो लगे हुए सब अंदर ही खड़े हैं। क्या करें, जब बारिश कम हो जाएगी तो चले जाएंगे। बारिश देखो कितनी बारिश हो रही, पूरा पानी पानी हो गया जाकुर। और ये हमारा दुकान खड़ा है और ये मतलब खड़ा ये ऐसे ही आज रेस में भुगा ना स्कूलिंग में, तो अभी ऐसे ही खड़ा रहेगा। आज फल लगेगा। इसी वीडियो में आगे मिलते हैं आपसे। तो भाई साहब देख लो, बारिश की वजह से काम हमारा रुक गया है एकदम। देखो ये ट्रेन के ऊपर 2 मिनट के अंदर पैक हो गई, ठीक है ना। और ये देखो पूरा कीचड़ कीचड़ हो गया। पता नहीं ऐसे हम घोड़े कैसे चलेंगे, हम कैसे चलेंगे। और ऊपर देखो बादल भाग रहे हैं, जूम करके दिखाएं कैसे भाग रही है, कितने स्पीड से भाग रहे हैं, ठीक है ना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना। हवा कितनी तेज़ हो रही है, पेड़ देख के समझ जाओगे आप। ये वाला ये देखो, और ये कुर्सी वगैरह सब इधर डाल लिया है। अभी इसको बाहर छोड़ा है यार। ये सुबह से बाहर था, लेकिन दिन में 2 बजे के बाद जब बारिश हुआ ना तो उसको अंदर डाल दिया था। अभी देखो कितनी स्पीड से भाग रहा है, सबसे अंदर से बाहर आया ना। अभी देखो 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 कहाँ जा रहा है। और इसको देखो, मेरा वाला घोड़ा अबीयत खड़ा है। अबीयत कैफल अबीयत ये देख लो कुछ नज़ारा। अभी बारिश बंद हो गया तो ऐसा कुछ नज़ारा है। कितनी स्पीड से आ रहा है, ऐसा लग रहा कम यार कम। अभी देख लो, तो देख लो बारिश होने के बाद कुछ ऐसा मौसम है। अभी चल रहे हैं घोड़े। एक आदमी आया है किराए वाला, जो 3-4 चक्कर लगाएगा इसको, 3 चक्कर का बोला है। और देख लो जब बारिश भर के बरस गई ना, उसके बाद में देखो नज़ारा इसका। ये नंबर है, छठी छठी हवा चल रही है और मिट्टी नहीं उड़ रही है। और भवानी सिंह खड़ा है, वो भवानी सिंह बीच में खड़ा है और मैं इधर बैठा हूँ आराम से। जब मेरा घोड़े का नंबर आया मैं जाता। सामने देखो ट्रेन खड़ा है। ये कहीं घोड़ा ये आया। तो ये देख लो घोड़े अंदर कर दिए, बाहर हो रही बारिश से एकदम आ गई। देखो जब एकदम होती बारिश तो ऐसा कुछ नज़र आता है। क्या बात है, क्या बात है। बारिश और हवा, आज सुबह से बारिश आने की संभावना थी, लेकिन इतनी आ जाएगी एकदम ये पता नहीं था। और सामने एक देखो कैमरे और लग गए हैं, क्या करें यार सब ने। और हम सब ने मिल के घोड़े अंदर डाल दिए थे, पूरे टोटल घोड़े अंदर है। और ये देखो क्या बारिश हो रही, मज़ा धमाकेदार। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है ना। छोटा सा वीडियो है, समझ